नमस्कार दोस्तों, आप ये ढोलक देख रहे हैं। रमेश कुमार निषाद जी का ढोलक है जो कि छत्तीसगढ़ जाना है। और इसका टोन आज हमारे भाई ऋषि भाई चेक करने आए हैं। और निषाद भाई भी जो है कि रमेश कुमार जी भी अपना ढोलक देख रहे हैं, तो ज़रूर बता सकते हैं। और ऋषि भाई बताएंगे ढोलक के बारे में थोड़ा कुछ। तो चलिए पहले टोन सुनते हैं। तो बताइए ढोलक कैसा बना है। बहुत ही शानदार ढोलक बनाया है हमारे अंकुर भाई ने। इसका जो ग्रिप है और टोन क्वालिटी है, हमारे यहाँ पे सबसे बेस्ट ढोलक प्लेयर हमारे अंकुर भाई, और बहुत ही अच्छे ढोलक मेकर जिनका ढोलक विदेशों तक जाता है। बहुत ही क्वालिटी वाला ढोलक, मुझे बहुत मज़ा आया इसको बजाने में। तो ये भाई हमारे ऋषि भाई थे और ये रमेश कुमार जी का ढोलक है। और आप भी ऐसा अगर ढोलक लेना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर आप हमें कॉल और व्हाट्सएप करके सारी जानकारी ले सकते हैं। शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।